तो हेलो गाइस, देखिए रात का पानी जो है पूरा दुकान के अंदर घुस चुका है। तो ये देखिए आप लोग को दिखाते हैं अभी। देखिए भाई दुकान के अंदर पानी पानी गाइस, रात में इससे ज्यादा पानी था भाई। यहाँ तक पानी था, आगे तक यहाँ तक पानी था। सबको बाहर किए रात में लमसम 9 बजे बारिश छूटा था। ये देखिए गाइस कितना पानी है इधर। देखिए अभी भी बहुत सारा पानी है इधर। देखिए ये वाइपर लिए हुए हैं, इसको अब बाहर निकालेंगे। रात में भाई वहां तक पानी था, अंदर तक। रात वाला वीडियो भी आप लोग को दिखाएंगे, कितना ज्यादा बारिश हो रहा था त्रिवेणीगंज के अंदर। तो देखिए भाई कितना ज्यादा बारिश हो रहा है। त्रिवेणीगंज का वीडियो है ये। देखिए कितना ज्यादा बारिश हो रहा है भाई। 3 बजे से बारिश शुरू हुआ है, अभी फिलहाल 7 बज रहा है। बारिश रुकने का नाम ही नहीं ले रहा। देखिए कितना ज़्यादा दिक्कत हो रहा है लोगों को जाने में। देखिए बहुत ज़्यादा बारिश हो रहा है भाई। इतना ज़्यादा बारिश भाई लाइफ में पहली बार हम देखे हैं। देखिए कितना ज़्यादा बारिश है और ये बारिश रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है। तो वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और देखिए भाई बहुत सारा लोग जो है ये बारिश के कारण परेशान हो चुके हैं। 3 बजे से बारिश शुरू हुआ है, फिलहाल अभी टाइम 7 बज रहे हैं। देखिए कितना ज़्यादा बारिश हो रहा है भाई। बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रहा है लोगों को जाने में। देखिए क्या भाई बिजली भी चमक रहा है, इस डर से भी कोई नहीं बाहर निकल रहा है, कोई जाने का हिम्मत ही नहीं रहा है। बारिश जो है पूरा तबाही कर दिया। देखिए दुकान के अंदर भी पानी है, ये देखिए दिखाते हैं आप लोग। देखिए भाई इधर भी पानी घुस चुका है, पलंग के अंदर भी। और भाई इधर पानी नहीं आया था क्योंकि भाई इधर जो है ये टीना है, ये जो अच्छा से लगाया हुआ है। और इस साइड जो है भाई वहाँ पानी चुभता है, इसीलिए वहाँ पानी घुस गया गाइस। देखिए दुकान के अंदर पानी ही पानी गाइस। देखिए इधर